हमरा बेबे सारी बाणा ना जोड़ कर ने बेबे एक बाण न बुझी थी नियालपरे वाली ने। हम जब ध्वजा लेकर गए थे तो खांसी में काला बासा बताई थी, तो काला बासा दिखाऊ हूँ। ये यो है बेबे काला बासा। ई भी इसका फूल भी आ रहे हैं, ये पीले पीले फूल आ रहे देख के सोतरे। अरे ये मैं भी पोती का खांसी हो रही थी, उसका ही तोड़ना आई थी। ये देख ले, ये भी न तोड़ के और फूक कर नहीं न इसकी राख बनाकर शायद में मिला कर अर्जी का खांसी और उसका दे दे। कितनी एक पुरानी खांसी हो वह भी खांसी ठीक हो जाएगी। तो बेबे खास कर निहालपुरे वाली बाण ने बोला था आंटी शॉर्ट वीडियो में ज़रूर गेरिए। तो बेबे यह वीडियो में गेरूँगी, देख लियो ज़रूर और कमेंट कर दियो। राम राम बेबे। ये देख लिया काला बादशाह।